था वैसे ही सेम टू सेम। अब इसको हम यहाँ पे लगा लेते हैं। पीछे साइड है, यहाँ पे लग गया और ये वायर हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अब हम कलर वाइज इसमें तार को जोड़ देते हैं जहाँ जहाँ से हमने निकाला था। ये ग्रे वाला हमारा कॉमन था जो कि लास्ट में से हमने इसको खोला था, इसको यहाँ पे हम लगा देते हैं। ब्लू वाला वायर ब्लू में लगाते हैं। इसको हम यहाँ पे किसी में भी जोड़ देंगे, यहाँ पे एक पेज में टाइट कर देंगे क्योंकि तार तो लगा है। केवल इसको हम यहाँ पे टाइट कर रहे हैं ताकि कनेक्शन हमारा आपस में शॉर्ट ना हो, अलग अलग रहे। येलो वाला येलो के साथ में ज्वाइन कर दिया हमने, यहाँ पे भी लगा देते हैं। तार को दोस्तों अच्छे से टाइट करिएगा, नहीं तो ये निकल जाएगा। जैसे कि ये हमारा नीला वाला भी निकल गया है, निकल जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर आपस में शॉर्ट हो जाएगा तार, फिर पंखा चलते समय वाइब्रेट करता है। ब्लैक को हम ब्लैक के साथ जोड़ देते हैं। ये हो गया। अब कंडेंसर हमारा यहाँ पे लगा हुआ था, किस तरीके से लगा था, ये हो गया। इसको घूमने वाला सिस्टम भी लगाना है, इसको भी लगा देते हैं। अब इसको हम इस तार से एक बार लगा के चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा पंखा घूमने वाला सिस्टम भी काम कर रहा है, यानी कि हमारा बन चुका है दोस्तों एकदम बढ़िया तरीके से। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक करिए, जल्दी से वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर से मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।